हेलो फ्रेंड्स, तो देखिए आज हमारे पास एक प्रिंटर आया है। ये प्रिंटर में जो प्रॉब्लम होता है, कॉमन फॉल्ट्स होता है। तो ये हमेशा आपको पावर ऑन करने के दौरान ही ये फॉल्ट्स होता है। तो अब इस प्रॉब्लम को कैसे सोल्यूशन देंगे वो भी मैं आपको बताऊंगा। और ये प्रॉब्लम जो है ये किस जगह है, किस सेक्शन में हमारा प्रिंटर में प्रॉब्लम है, वो भी मैं आपको एक स्टेप बाय स्टेप मैं बताऊंगा। तो देखिए लेजर यूनिट हमारा ओपन हो गया है। तो सबसे पहले इस मोटर को कनेक्टर से डिस्कनेक्ट कर लेंगे जी। देखिए हमने इस लॉक को अनलॉक कर लिया है और अब इसे मोटर को हमने बाहर निकाल लिया है। अब इसे सबसे पहले क्या करेंगे, टिश्यू पेपर से इसे साफ कर देंगे जी, क्लीन करेंगे। यहाँ पर सिलिकॉन ऑयल को ज़्यादा नहीं, 1 बूंद या 2 बूंद इस पर डालेंगे और सिलिकॉन ऑयल से इसे क्या करना है, थोड़ा अच्छे से इसे क्लीन कर देंगे शाफ्ट के ऊपर। फिर इसे क्लीन भी कर लेंगे। अब इसे स्कैनिंग मोटर के जो पार्ट थे इस पर हम फिर दोबारा इसे लगा देते हैं। और अब इसके बाद में नेक्स्ट टाइम जो लॉक है, लॉक को हम यहाँ पर फिर लगा देते हैं। अब देखिए जो विस्लिंग साउंड आ रहा था, आप देख रहे थे विस्लिंग साउंड जो आ रहा था, साउंड आना बंद हो चुका है। इस समय जो हमारा साउंड आ रहा था, साउंड आना बंद हो चुका है। और अब हम देखेंगे कि हमारा प्रॉपर इनिशियलाइजेशन हो रहा है, प्रिंटर में इनिशियलाइजेशन मूवमेंट होना शुरू हो गया है।